हेलो व्हाट्सअप गाइस, होप करता हूँ कि तुम सब बिल्कुल ठीक होगे। स्वागत करता हूँ तुम्हारा एक और बिल्कुल नए रिव्यू वीडियो में। तो इस वीडियो में बात करेंगे माय हीरो अकेडमी के सीजन 4 के बारे में। और उससे पहले बता दूं, इस महीने मेरे एग्जाम्स हैं, तो इस महीने में शायद 2 ही वीडियो डाल पाऊँ या फिर सिर्फ 3 ही। तो प्लीज थोड़ा सब्र करना। और फेट के पिछले वीडियो के रिस्पॉन्स के बाद मैंने डिसाइड किया है कि फेट के वैसे तो मैंने सारे सीजन देख लिए हैं जो भी फेट स्टे नाइट के हैं, और उसके अलावा फेट एपोकलिप्स। लेकिन मैं सोच रहा हूँ कि उन सब पे एक ही वीडियो बनाऊं, क्योंकि बहुत खास रिस्पॉन्स आया नहीं था वीडियो में। तो इस वजह से मैंने डिसाइड किया है कि उन सारे पार्ट्स को मैं एक ही वीडियो में कवर करूंगा। सारे से मतलब है फेट स्टे नाइट के जितने भी अलग अलग वर्जन हैं, उन तीनों को मैं एक ही वीडियो में कवर करूंगा। और उसके अलावा फेट एपोकलिप्स के लिए अलग से वीडियो बना दूंगा। और लोग मुझे पता है इसमें बहुत ज्यादा व्यूज आएंगे नहीं, लेकिन देख लिया है तो वीडियो बनाना मेरी जिम्मेदारी बनती है। तो अब बात करते हैं एमएचए के सीजन 4 के बारे में, जो कि काफी ज्यादा ही जबरदस्त था। मतलब एक्शन का तो पीक लेवल हिट कर दिया इसने। क्योंकि सीजन 3 के बाद जब ऑल माइट की आइडेंटिटी रिवील हो गई थी कि उसका असली शरीर कैसा रह गया है, तो दुनिया में हलचल तो मची गई थी। सारे क्रिमिनल से जो बाहर आ रहे थे, विलन जो भी हैं, सब उल्टे सीधे कांड कर रहे थे, और काफी ज्यादा हालत खराब हो गई थी शहरों की। बाकी सीजन की तरह भी ये सीजन भी 2 पार्ट में डिवाइड था, जिसमें पहला तो काफी ज्यादा जबरदस्त था और दूसरा वाला थोड़ा हल्का फुल्का था, लेकिन वो भी सही था। पहले पार्ट की बात करूं तो स्टोरी पूरी तरह फोकस करती है हमारे स्टूडेंट हीरोज पे ही, क्योंकि उन्हें प्रोविजनल लाइसेंस मिल गए थे पिछले सीजन में, जिसमें से 2 बंदे रह गए थे, बाकू और शोतो, लेकिन मिडोरिया को मिल गया था। तो उसकी ट्रेनिंग चल रही है फिलहाल, इनका मतलब कह सकते हो इंटर्नशिप चल रही है एक हीरो के अंदर, जो कि ऑल माइट का सबोर्डिनेट था। और वो मिडोरिया को काफी अच्छे से टेस्ट कर रहा है, क्योंकि उन्होंने दूसरा बंदा चुना था ऑल माइट का सक्सेसर बनने के लिए, लेकिन ऑल माइट ने मिडोरिया को चुन लिया उससे पहले ही, इसलिए वो मिडोरिया का दिमाग की टेस्ट ले रहा है। थोड़ा गलत साउंड कर रहा है, इसलिए कहता हूँ कि वो मिडोरिया को मतलब मुश्किल से मुश्किल चुनौतियां दे रहा है पार करने के लिए। और साथ ही में इस ट्रेनिंग में मिडोरिया का पार्टनर होता है लेमिनियो, जिसका कोर काफी ज्यादा कॉम्प्लेक्स है, क्योंकि वो चीजों के आर पार जा सकता है, लेकिन प्रॉब्लम ये है कि वो खुद कंट्रोल भी नहीं कर पाता पैसे सही से, लेकिन जिसकी वजह से काफी ज्यादा परेशानी होती है। और इस टाइम वो एमएचए में जो उनका यूएस स्कूल है उसका टॉप स्टूडेंट है, मतलब समझ लो टॉप स्टूडेंट है हीरोज में। उस बंदे ने काफी ज्यादा मेहनत करी है अपने पावर को कंट्रोल करने में और नंबर 1 तक आने में, और ऑल माइट का पहला सक्सेसर वही बनने वाला था, लेकिन ऑल माइट ने मिडोरिया को चुन लिया, इसलिए मिडोरिया को लगता है कि कहीं ना कहीं ये बंदा मेरे से ज्यादा डिजर्विंग था। लेकिन देखा जाए तो वो बंदा काफी ज्यादा पावरफुल भी था और काफी ज्यादा अच्छा भी, काइंड ऑफ कह सकते तुमसे। उसका नाम था लेमिनियन, जो कि उसका हीरो नेम था, जाहिर सी बात है। तो ये लोग जाते हैं एक मिशन पे, जिसमें उन्हें एक बच्ची को बचाना है, एरी को, जिसकी पावर काफी ज्यादा इंसेन लेवल पे है। और उसको बचाना है एक आदमी से, जो कि उसको एक्सप्लोइट कर रहा है, उसकी पावर का यूज करके ऐसी गोलियां बना रहा है जो तुम्हारी को छीन सकती है और तुम्हें एक नॉर्मल इंसान बना देगी। और इस बंदे की पावर भी काइंड ऑफ सिमिलर है एरी से, लेकिन एरी से कम लेवल की है। और एरी क्योंकि छोटी सी बच्ची थी, इसलिए वो उसे एक्सप्लोइट कर रहा था, उसे काफी ज्यादा पूरी तरह ट्रीट कर रहा था। एरी के पूरे हाथों में इंजेक्शन के साथ है। जब मिडोरिया उसे पहली बार देखा तभी वो समझ गया था कि ये बच्ची परेशान है, लेकिन एरी, वो बंदा एरी को अपने साथ ले जाता है, ये बोल के कि वो मेरी बेटी है, मैं उसे जैसे मैं ट्रीट कर सकता हूँ। मिडोरिया वाले वॉरियर को वहीं पे शक हो गया था, इसलिए वो लोग प्लान बनाते हैं और उस बच्ची को रेस्क्यू करने की सोचते हैं, क्योंकि वो बंदा ही साथ का पूरा मेन विलन है और काफी ज्यादा तगड़ा विलन था, मतलब ये बंदा। इस पार्ट में मिडोरिया कई बार प्रूव करता है कि वो ऑल माइट का सक्सेसर क्यों बना है, मतलब वो कई बार अपनी जान की फांसी लगाता है और सक्सेसफुली उस बच्ची को बचा ही लेता है। स्टोरी वाइज बात करूँ तो दूसरे पार्ट के मुकाबले पहला पार्ट काफी ज्यादा सीरियस था और काफी ज्यादा ब्रिलियंट भी था, क्योंकि एक्शन इनमें काफी जबरदस्त था, जिसमें हमें कई सारे कैरेक्टर्स भी देखने को मिलते हैं, जैसे कि शोतो का बाप भी एंडेवर भी आया था इसमें। एंडेवर है कि इन्वेडर, बिल्कुल सही से याद तो नहीं। और साथ में इरेजर हेड और कई सारे हीरोज थे, मतलब काफी सारे हीरोज को शो करा गया, जिनको काफी अच्छे से यूज करा जाता है। और मिडोरिया का कैरेक्टर डेवलपमेंट इस पार्ट में काफी बढ़िया तरीके से होता है। स्टोरी वाइज तो यार काफी सीरियस था ही, मतलब फर्स्ट पार्ट तो तुम्हारा काफी सीरियस था। और क्योंकि ये कैरेक्टर की डेथ भी होती है, तो तुम इसे सीरियस भी कह सकते हो, क्योंकि इससे पहले शायद किसी कैरेक्टर की डेथ तो नहीं हुई थी एमएचएम से पहले। और अब बात करूं पार्ट 2 की, जो कि काफी ज्यादा लाइट नोट पे चलता है, जैसे बाकी सीजन पे भी था कि मतलब एक आर्क जो होता है वो थोड़ा लाइट नोट पे चलता है, दूसरा होता है काफी डार्क नोट पे चलता है। तो वैसे ही था ये भी। पार्ट 2 जो था उसमें इनका थोड़ा स्कूल में फेस्टिवल था, वहां भी ये लोग गाना वाना गाते हैं, और साथ में एंडिंग होती है वो काफी हाई नोट होती है, क्योंकि एंडेवर की लड़ाई होती है नो से, जो कि बोल सकता था और काफी ज्यादा पावरफुल भी था। तो इसमें मतलब एक तो वैसा विलन होता है जो कि पहले हीरो बनना चाहता था लेकिन बन नहीं पाया, क्योंकि कहीं ना कहीं वो लोगों की मदद करने के चक्कर में नुकसान कर देता था लोगों का, जिसकी वजह से उसने डिसाइड करा कि वो विलन बनेगा। क्योंकि वो हीरो एग्जाम भी कई बार पास नहीं कर पाया था, इस वजह से उसने विलन बनने की डिसाइड करा। उसका नाम था जेंटल क्रिमिनल और उसकी असिस्टेंट थी लाब्रावा। हालांकि लाब्रावा एक छोटी बच्ची थी जो कि काफी जबरदस्त हैकर थी, लेकिन इनका रिलेशनशिप कुछ अजीब था, क्योंकि लाब्रावा, तुम समझ रहे हो, छोटी बच्ची अंडर एज है, तो इनका रिलेशनशिप दिखाया गया है कि जैसे लव टाइप का रिलेशनशिप है। और तो मिडोरिया उसे हरा देता है और उसे पूरी तरह अरेस्ट कर देती है।
लेकिन मेन फाइट तो इस सीजन में हुई थी ओवरऑल और मिडोरिया की, जो कि काफी जबरदस्त थी, क्योंकि मिडोरिया अपनी पावर को 100% यूज कर रहा था पर टीएरी की मदद से, जो कि मतलब समझ लो चीजों को रिवर्स कर देती है या फिर बहुत ज्यादा फास्ट फॉरवर्ड कर देती है। तो मिडोरिया की बॉडी को साथ ही साथ रिपेयर कर दिया, जिसकी वजह से मिडोरिया गायब भी हो सकता था। वो पूरी तरह रिस्क ले रहा था और उसे हरा देता है जैसे। और साथ में एंडेवर की नोमो के साथ जो फाइट हुई थी वो भी काफी जबरदस्त थी, मतलब उसमें डिस्ट्रैक्शन काफी ज्यादा था। साथ में हॉक की पावर जो थी, हॉक जो था नंबर हीरो, उसकी भी पावर काफी जबरदस्त थी। और दो टॉप लेवल हीरोज के बीच की फाइट देखने में मजा तो आने ही वाला था, क्योंकि एंडेवर अभी नया नया नंबर 1 हीरो बना था, क्योंकि ऑल माइट की आइडेंटिटी रिवील हो गई थी, जिसकी वजह से वो नंबर 1 हीरो रह नहीं सकता था। तो ऑल माइट के लिए काफी ज्यादा जबरदस्त होगा ना कुछ प्रूव करने का, क्योंकि लोगों के बीच में उसका परसेप्शन काफी बुरा था कि वो एक रूट गाय है, वो खाली हीरो देखने वाला काम करता है, मतलब वो खाली हीरो है इसलिए वो थोड़े अच्छे काम करता है, वरना वो इन पर्सन काफी अच्छा आदमी है नहीं। लोगों के बीच में ऐसा ही परसेप्शन था उसका। लोगों को जब एंडेवर बचा रहा था तो उन्हें विश्वास नहीं हो रहा था, उन्हें लग रहा था कि एंडेवर कोई ऑल माइट तो है नहीं जो जीत जाएगा और उन्हें बचा लेगा। उन्हें लग रहा था कि एंडेवर आराम से हार जाएगा, लेकिन एंडेवर का पहले फील्ड में था बच्चा जो कि चिल्ला के कहता है, देखो वो अपनी जान को हथेली में लेके लड़ रहा है हमारी जिंदगी के लिए, जिसकी वजह से लोगों में थोड़ा बहुत भरोसा जागता है और वो एंडेवर को चेयर करने लगते हैं। और ये सारी चीजें भी ब्रॉडकास्ट हो रही थी, जिसे शो तो देखता है और वो भी थोड़ा बहुत खुश होता है अपने बाप के लिए कि ये शुरू से नंबर 1 हीरो बनना चाहता था। आखिरकार वो नंबर 1 हीरो बना भी और थोड़ा लोगों का एक्नॉलेजमेंट भी उससे मिलता है। हालांकि इस एंडेवर की फाइट के बाद उसकी हालत काफी ज्यादा बुरी हो गई थी, क्योंकि वो काफी ज्यादा स्ट्रॉन्ग था और बोल सकता था, और ये कॉन्शियसनेस भी थी इसके अंदर, जिसकी वजह से वो हमेशा स्ट्रॉन्ग वाले को ही फॉलो कर रहा था। और हॉक जो कि नंबर 2 हीरो था, ये भी काफी जबरदस्त आदमी था। तो ओवरऑल बात करें तो सीजन 4 काफी बढ़िया है। हालांकि मैंने बताया कि 2 पार्ट में है और दूसरा पार्ट कहीं ना कहीं थोड़ा लो होता है, लेकिन एंडिंग आते आते काफी हाई एंड पर खत्म करता है, जिसकी वजह से तुम इसे चेकआउट कर सकते हो। काफी ज्यादा जबरदस्त सीजन है और एनिमेशन भी काफी बढ़िया है और फाइट तो है ही बढ़िया। ओवरऑल एज अ विलन काफी ज्यादा अलग तरीके से स्टैंड आउट करता है, यहाँ तक कि वो शिगेरा की टोमोरा को भी चमका देता है। तुम समझ रहे हो ना, वो पूरे सीजन का मतलब पूरी सीरीज का मेन विलन है, वो उसे भी चमका देता है, वो शेडो कर देता है। हालांकि बाद में शिगेरा की उससे बदला भी उसी के तरीके से लेता है और काफी जबरदस्त तरीके से लेता है। तो माय विकेट में सीजन 3 जिस लेवल पर खत्म हुआ था, सीजन 4 उसी लेवल पर शुरू होता है और एंड भी लगभग उसी के लेवल पर होता है। तुम उसे कम कह सकते हो, लेकिन काफी जबरदस्त तरीके से एंड होता है। तो ओवरऑल सीजन 4 काफी ज्यादा बढ़िया है। अगर तुम एमएचओ को बीच में ड्रॉप करने की सोच रहे थे सीजन 3 के बाद, तो बिल्कुल मत करना, क्योंकि सीजन 4 में भी तुम्हें उसी लेवल की फाइट देखने को मिलेगी, स्पेशली मिडोरिया और ओवरऑल की फाइट तो एक अलग ही लेवल पर थी। इस वीडियो को ज्यादा लंबा ना करते हुए यहीं पे एंड करते हैं। वीडियो पसंद है तो प्लीज वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो और ये वीडियो तुम्हें कैसे लगी अपने थॉट्स कमेंट पर जरूर बताना। और सीजन 4 चेकआउट करने के बाद तुम्हें कैसा लगा वो भी कमेंट में बता देना और अपने माय हीरो अकेडमी देखने वाले दोस्तों को भी वीडियो शेयर कर देना। तब तक के लिए दिस इज वॉचर्स, कीप वॉचिंग।